नाम अभी मैं आज आपको बताऊंगा कि आप अपने वीडियो के बीच में जो सब्सक्राइब बटन आता है वो कैसे बनाते हैं। तो दोस्तों चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम जाना है काइन मास्टर में। काइन मास्टर में आने के बाद हमको प्लस के निशान पे क्लिक करना है दोस्तों। प्लस के निशान पे क्लिक करने के बाद हमको पहला नंबर जो आता है 60.9 का, उसके ऊपर क्लिक करना है दोस्तों। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद हमको एक ग्रीन स्क्रीन वीडियो लेना है दोस्तों। तो हम ये ले लेते हैं सब्सक्राइब बटन का। सब्सक्राइब बटन का लेने के बाद दोस्तों इसको आपको अगर लेना है तो आप अपने गूगल के अकाउंट पर से डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। तो फिर हमको क्या करना है दोस्तों, इसको इधर आके बीच में इसको रोक देना है। रोक देने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको अपने लेयर पे जाना है। लेयर पे जाने के बाद दोस्तों आपको गैलरी में जाना है। गैलरी में जाने के बाद अपने चैनल का लोगो को लेना है। लोगो को लेने के बाद दोस्तों आपको इसको एक रखना है दोस्तों। फिर आपको इसको इन एनिमेशन में जाना है दोस्तों। इन एनिमेशन में जाने के बाद आपको स्लाइड अप कर देना है। स्लाइड अप करने के बाद दोस्तों आपको फिर जाना है आउट एनिमेशन में। आउट एनिमेशन में जाने के बाद स्लाइड डाउन कर देना है दोस्तों। फिर आपको क्या करना है, फिर दोस्तों आपको लेना है अपना लेयर। लेयर में जाने के बाद दोस्तों आपको लेना है टेक्स्ट। टेक्स्ट लेने के बाद दोस्तों आपको अपना चैनल का नाम लिखना है। मैं लिख देता हूँ दोस्तों टेक्निकल अभय। उसके बाद दोस्तों आपको ओके करना है। ओके करने के बाद दोस्तों आपको लाना इधर। लाने के बाद दोस्तों आपको लेना है ब्लैक। ब्लैक लेने के बाद दोस्तों आपको इसके ऊपर जाना है। इसके ऊपर जाने के बाद आपको लेना है दोस्तों रोबोट ब्लैक। रोबोट ब्लैक लेने के बाद दोस्तों आपका दिखेगा। फिर आपको क्या करना है दोस्तों, आपको इसको भी इन एनिमेशन में जाने का दोस्तों। इसको स्लाइड अप कर देना है दोस्तों। स्लाइड अप करने के बाद फिर दोस्तों इसमें जाना है आउट एनिमेशन में जाना है दोस्तों। आउट एनिमेशन में जाने के बाद आपको स्लाइड डाउन कर देना है दोस्तों। फिर दोस्तों हमको ये वीडियो चला के देखना है हमारा वीडियो सही बना है या नहीं। चलिए दोस्तों हम वीडियो को देखते हैं। देखिए दोस्तों ये हमारा वीडियो बन के तैयार है। इस तरह आप भी अपने वीडियो के लिए सब्सक्राइब बटन बना सकते हो दोस्तों। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट ज़रूर करना दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।